બે બાજુ જોતા રહેવાનું હો મિરર થોડી મારી સાઈડ પટ્ટાની પેલી બાજુ ના જવી જોઈએ क्लच दबाई लो क्लच आखो जरूर पड़े हल्की ब्रेक करो खाली बस हमें ब्रेक खोली करे क्लच उपाड़ो थोड़ो अर्धो और थोड़ी एक्सीडेंट में पट्टानी अंदर ले लो शायद बस बहुत વધારે नहीं बस लो स्लो सेज राइट दबाओ साइड में गाड़ी है ना पेली बीजी हजी दबाओ थोड़ी साइड बस जो हमें पहले लेफ्ट आई जाओ पाछा अपनी साइड एक्चुअली ये डायलॉग था तात्या तोपे की औलाद है जिसे सेंसर बोर्ड ने चेंज करवा कर जेम्स बॉन्ड की औलाद करवाया था। जय का ह्यूमर स्ट्रेट फेस ह्यूमर है, चेहरे पर कोई फेशियल एक्सप्रेशन नहीं, आवाज में कोई मॉड्यूलेशंस नहीं, बस अपना पंच लाइन बोल देना। देखा जाए तो शोले फिल्म का सबसे लेयर्ड कैरेक्टर जय ही था। जितना आउटगोइंग, जितना एनिमेटेड वीरू था, जय के कैरेक्टर में उतना साइड लाइट आप ही રાખીને રાઈટ સાઈડ જ દબાઈને ચલાવજો આપણે વરવાનું છે ને એટલે એ બાજુ દબાઈ રાખવાનું। माउथ ऑर्गन बजाने वाला जय, जिस तरह एक माउथ ऑर्गन बजाने के लिए किसी भी चीज की जरूरत नहीं होती, ना माइक की जरूरत है, ना इलेक्ट्रिसिटी की, और ना ही कोई यार भेजनी भाई रो से लाइन है जय वाज ऑलवेज इंडिपेंडेंट करता है। और जिस तरह एक माउथ ऑर्गन रिप्रेजेंट करता है अकेलापन, और माउथ ऑर्गन का साउंड इज ऑलवेज अबाउट लोनलीनेस, जय परफेक्टली सिंबलाइज्ड अ माउथ ऑर्गन। पर जिस तरह फिल्म लवर्स शोले के जय को उसके माउथ ऑर्गन के लिए जानते हैं,